हेलो क्लास, टुडे आई एम गोइंग टू टीच अबाउट द सब्जेक्ट अकाउंटेंसी, क्लास 12, चैप्टर नेम इज पार्टनरशिप अकाउंट। इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट अमंग द पार्टनर्स। इन द लास्ट वीडियो आई हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट द इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग एंड द मेथड ऑफ इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग, हाउ टू कैलकुलेट इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग ऑन द बेसिस ऑफ the last date of the month and the first date of the each month. I hope you can understand very well about the interest on drawing concept. Now going to discuss about distribution of profit among the partners. Profit sharing ratio is determined on the basis of agreement amongst the partner. If nothing is mentioned in the agreement, profit and losses are shared in equal ratio. Ordinary profit or losses is divided in any one of the following way. It means that profit sharing ratio is determined on the basis of agreement. The word agreement is very important. Word agreement is very important to understand the profit sharing ratio. When the partners make an agreement, in every agreement they have mentioned about the profit sharing ratio. What is a profit sharing ratio? It means that when the partner invest money capital in the partnership firm, on the basis of how much they invest in the profit sharing ratio, how much they invest capital in partnership firm, they are calculated on the basis of profit sharing ratio. A partner A, B, C, D, there are four partners. A invest 50,000, B invest 30,000, C invest 60,000 and D invest 10,000. So we know that B, C is invested more than the other. On the basis of the amount of investment, they can receive on the basis of amount of investment, partners are liable to receive interest and profit on the basis of his investment. Those partner who invest more capital, then he can receive more profit. The partner who is invest less capital, then he can receive the less profit. That is very important to understand profit sharing ratio, and this is determined on the basis of agreement. I hope you can understand this line very well. If nothing is mentioned in the agreement, if this is a condition, if nothing is mentioned in the agreement, profit and losses are shared in equal ratio, then we can distribute profit and losses are equally amount, equally ratio. If the agreement is no, there is no need to agreement, we can say that in agreement not mentioned profit sharing ratio, then we can profit and losses are distributed in equal ratio. Ordinary profit and losses are divided in any one of the following way. And how we can divide the profit and losses to the partner? On the basis of following ways: equally, arbitrary, partner's capital ratio, payment of remunerations to partner for their services, and balance is divided in any ratio. Payment of interest on the capital of the partner and balance is divided in any ratio. Payment of remunerations for service of the partner, payment of interest on capital of the partner, बैलेंस इज डिवाइडेड इन एनी रेशियो. पहला वर्ड क्या लिखा हुआ, इक्वली, कि ऑर्डनरी मतलब एक जनरली हम क्या समझते हैं कि प्रॉफिट और लॉस को हम किस हिसाब से डिवाइड करेंगे. इक्वली, इक्वल अमाउंट में जो चाहे जितना भी पार्टनर, कुछ पार्टनर मोर देन लाएंगे, कुछ पार्टनर जो है बहुत ही लेस अमाउंट लाएंगे, मगर जब हम उनको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे प्रॉफिट या लॉस तो वो इक्वली होगा. ये इक्वली का कॉन्सेप्ट हुआ. आर्बिट्रेटरी,
आर्बिट्रेटरी मीन्स बेस ऑन इक्वली प्रिफ्रेंस, कि जो पार्टनर जितना एफर्ट करे, जितना एक्स्ट्रा वर्क करे, उस हिसाब से उसको मिल जाएगा। पार्टनर्स कैपिटल रेशियो, पार्टनर्स कैपिटल रेशियो मतलब जो पार्टनर जितना ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करेगा उसको इस हिसाब से उसका प्रॉफिट दिया जाएगा। पेमेंट ऑफ रेम्यूनरेशन टू पार्टनर फॉर देयर सर्विस एंड बैलेंस इज डिवाइडेड इन एनी रेशियो। पेमेंट जो होगा रेम्यूनरेशन मतलब सैलरी, पार्टनर की सैलरी का जो पेमेंट होगा वो किसके बेसिस पर, उनकी सर्विसेज के बेसिस पर होगा, कि जो जो सर्विसेज कर रहा है उस हिसाब से, सर्विसेज दे रहा उस हिसाब से उनको रेम्यूनरेशन दिया जाएगा। अब ये सारी चीज़ मेंशन होगी हमारे पार्टनरशिप डीड में। पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऑफ पार्टनर्स एंड बैलेंस डिवाइडेड इन एनी रेशियो। अब यहाँ पर है कि पेमेंट जो है वो किया जाएगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, जो पार्टनर ने कैपिटल इन्वेस्ट किया उस हिसाब से उनको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, उसका पेमेंट करना। अब किस हिसाब से पेमेंट करना, मतलब कि कुछ पार्टनर ने बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट किया तो उनको ज़्यादा इंटरेस्ट मिलना चाहिए, तो इट मीन्स दैट बैलेंस इज डिवाइडेड इन एनी रेशियो। तो उनका बैलेंस जो है वो किस हिसाब से डिवाइड किया जाएगा वो हमारे पार्टनरशिप डीड में मेंशन होगा। पेमेंट ऑफ रेम्यूनरेशन फॉर सर्विसेज ऑफ द पार्टनर, कुछ हमारे पार्टनर जैसे हमने बताया कि वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं पार्टनरशिप फर्म को, तो उनको उनकी सर्विसेज का पेमेंट मिलना है। पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऑफ द पार्टनर्स वही चीज़ है, एंड बैलेंस इज डिवाइडेड इन एनी रेशियो। तो ये सारी चीज़ है कि इक्वली होगा, आर्बिट्रेटरी होगा, पार्टनर्स कैपिटल होगा कैपिटल रेशियो के हिसाब से। ये सारी चीज़ हमारे जो है जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो दिस वर्ड्स आर मेंशन व्हेन द प्रॉफिट आर डिवाइडेड इन कैपिटल रेशियो। अगर ये लिखा है कि प्रॉफिट जो है वो कैपिटल रेशियो के बेसिस पर डिवाइड किया जा रहा है, तो एग्रीमेंट में किस किस तरह के वर्ड्स को मेंशन किया जाएगा। पहली चीज़ इसमें लिखा होगा, जब हमारा क्वेश्चन जो है, जो भी हमको क्वेश्चन मिलेगा पार्टनरशिप के फंडामेंटल टॉपिक से, तो उसमें ये चीज़ मेंशन होगा इन द रेशियो ऑफ ओरिजिनल कैपिटल। ओरिजिनल कैपिटल का रेशियो, उस हिसाब से उनका क्या करना है, हमको प्रॉफिट डिवाइड करना है। फिर इन द रेशियो ऑफ कैपिटल एट द बिगिनिंग ऑफ ईच ईयर, हर एक ईयर में, हर एक ईयर के बिगिनिंग में जो कैपिटल इन्वेस्ट किया जाएगा उस पर उनको रेशियो दिया जाएगा। या तो ये लिखा हो इन द रेशियो ऑफ द कैपिटल एट द एंड ऑफ द ईच ईयर। एंड ऑफ द ईच ईयर मतलब क्लोजिंग स्टॉक, कि हर एक ईयर के एंड पर जो कैपिटल होगा उसके हिसाब से उनको पेमेंट किया जाएगा, उसके हिसाब से उनको इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो क्वेश्चन में जैसा वर्ड लिखा होगा, अगर ओरिजिनल लिखा हुआ, बिगिनिंग लिखा हुआ, एंड लिखा हुआ है, या इन द रेशियो ऑफ एवरेज कैपिटल ऑफ द ईच ईयर, हर एक ईयर का हम एक एवरेज निकाल लेते हैं, उस हिसाब से करना है। तो ये सारे वर्ड्स लिखे होंगे, उसका ट्रीटमेंट, उसका सॉल्यूशन उसी के बेसिस पर करना है। अब हम इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। जैसे पार्टनर एक ने कैपिटल इन्वेस्ट किया 1 अप्रैल को, कितना, 4000 इन्वेस्ट किया। अब 4000 अब कितने मंथ के लिए किया, वो मल्टीप्लाई कर दिया गया तो 40,000 हो गया। इसी तरह से उसने फिर एज जो है वो, फिर वो जो है 1 फेब को 10,000 रुपये एडिशनल लेकर के आया, तो 10,000 रुपये फेब हुआ, अब मार्च हुआ, हमें सिर्फ 2 महीने पे ही काम करना है, तो वो 10,000 हो गया। अब ये मिला करके ए ने कितना इन्वेस्ट किया है, 50,000। इसी तरह बी है, बी कैपिटल यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन, देखो ए ने पहला कैपिटल इन्वेस्ट किया 4,000, दूसरा कैपिटल उसने इन्वेस्ट किया फेब में, पहला कैपिटल उसने अप्रैल में इन्वेस्ट किया, और दूसरा कैपिटल जब उसने एडिशनल कैपिटल दिया तो फेब में, अप्रैल से फेब में कितना होगा मंथ, टोटल 10th, उस हिसाब से हो गया। फेब में, फेब के बाद क्या था, फेब एंड मार्च, मार्च तक हमें पूरा फाइनेंशियल ईयर लेकर के चलना है, तो मार्च तक 2 महीना हुआ, तो टोटल उसने 50,000 दिया। इसी तरह बी का भी है, बी ने ए पहला जो इन्वेस्ट किया वो 1 अप्रैल को किया, और दूसरा उसने जब इन्वेस्ट किया तो 1 अक्टूबर को किया, तो अप्रैल टू अक्टूबर 6 मंथ हुआ, तो 3,000 उसने किया, 3,000 × 6 डैट इज़ 18,000। बी का कैपिटल कितना हुआ अक्टूबर तक,
तो वो 20,000 उसने इन्वेस्ट किया अक्टूबर से लेकर के अब हम लोग 31 मार्च तक चलेंगे जो कि 6 मंथ है, तो वहाँ पे 6 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा आ जाएगा 30,000, दोनों को ऐड कर लेंगे। मतलब जब भी कैपिटल लेंगे तो ऑल ओवर उसने ईयरली कितना इन्वेस्ट किया, दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट। ये नहीं कि हम सबका अलग अलग ट्रीटमेंट करें। बी ने पूरे साल भर में 3 बार में इन्वेस्ट किया, 2 बार में इन्वेस्ट किया, मतलब ऑल ओवर उसने कितना किया 3 लाख रुपए, और उसने कितना किया क्या नाम है ए ने 5 लाख रुपीस इन्वेस्ट किया। तो रेशियो अब हमको निकालना है ए और बी का। ए ने 5 लाख किया और बी ने 3 लाख किया, तो जितना 0-0 वो कट जाएगा, 5:5 कितना हो जाएगा 3:5 हो जाएगा। तो अबव मेंशन एवरेज प्रॉफिट रेशियो मेथड, जो हम अबव जो समझा रहे हैं वो किस मेथड पर, एवरेज कैपिटल रेशियो मेथड, जो कि ज़्यादा सुटेबल होगा इन केस ऑफ वेयर द पार्टनर वांट टू शेयर प्रॉफिट इन देयर इन्वेस्टमेंट रेशियो, क्योंकि पार्टनर्स जो हैं अपने प्रॉफिट को शेयर करेंगे इन्वेस्टमेंट रेशियो के हिसाब से। समटाइम पार्टनर्स एग्री टू शेयर सम पोर्शन ऑफ द प्रॉफिट इन 1 एंड रिमेनिंग पोर्शन इज अनदर रेशियो। अगर पार्टनर्स ने इस चीज़ पर एग्री कर लिया कि जो हम पहला वाला रेशियो पहले जो हम पैसा इन्वेस्ट करेंगे वो हमारा दूसरा प्रॉफिट रेशियो में होना चाहिए, फिर उसके बाद जब हम इन्वेस्ट करेंगे उसका प्रॉफिट रेशियो अलग होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ मेंशन होती है। अब एक क्वेश्चन इसी पर ही है, और ये क्वेश्चन जो है, ये बुक जो है वो साहित्य भवन पब्लिकेशन है, आप लोग HM की भी बुक खरीद लीजिए जो आपके पास इस टाइम अवेलेबल हो, उससे आसानी से पढ़िए। कंटेंट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, कॉन्सेप्ट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। आपको कॉन्सेप्ट पर पूरा फोकस करना है। कॉन्सेप्ट अगर आपका स्ट्रॉन्ग है तो आपको प्रैक्टिस तो करना ही करना है ना, 12th है तो 12th के हिसाब से जहाँ से भी जो भी टॉपिक मिल रही है, एक्सरसाइज मिल रही है, हमको पहले टॉपिक अच्छे से समझना है, फिर उससे रिलेटेड चाहे वो साहित्य भवन हो, चाहे वो कोई गुप्ता की बुक हो, चाहे वो HM की बुक हो, आपको प्रैक्टिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने ही ज़्यादा जो है कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अब यहाँ पर एक इलस्ट्रेशन 7 है जिसमें 3 जो है पार्टनर्स हैं XYZ। इसमें कहा जा रहा है एक्स ने पुट किया था 20,000 रुपये पूरे साल में, वाई ने पहले पुट किया था क्या नाम है 30,000, फिर उसने इंक्रीज कर दिया 4 मंथ के लिए 40,000, फिर उसने विड्रॉ भी कर लिया, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग भी उसका हो गया कब 6 मंथ में एट द एंड, मतलब हर एक 6 मंथ के एंड में उसने विड्रॉ कर लिया। फिर जेड ने 40,000 पहले मतलब कि इन्वेस्ट किया, फिर उसने 10,000 रुपये एंड में 9 मंथ जब बचा तो उसमें विड्रॉ कर लिया। एट द एंड ऑफ द ईयर के एंड में टोटल जो था प्रॉफिट कितना था 79,100। अब इसको कैपिटल एम्प्लॉयड रेशियोस में इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है। अब इसको कैसे करना है हमको, मतलब इसमें जो है इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग भी दिया हुआ है, हमको इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग भी कैलकुलेट करना है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो भी निकालना है कि किस बेसिस पर इनका कैपिटल इन्वेस्ट होगा। तो पहला वाला था एक्स, वो पूरा साल भर में उसने दे दिया है, मतलब कि हर एक मंथ होल ईयर उसने 20,000 रुपये दिया, 12 इज़ अ मंथ, टोटल डिवाइड किया गया 2,40,000। फिर इसके बाद है वाई ने 3,000 दिया कितने मंथ के लिए, 4 मंथ के लिए, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है ना कि एंड ऑफ द 4 मंथ, फिर उसके बाद तो यहाँ पे वाई ने पहले 1,20,000, फिर 2 मंथ के लिए 80,000, फिर उसने इन्वेस्ट किया 20,000 6 मंथ के लिए, तो ये वाई का पूरा कैपिटल है। और जेड ने इसी तरह किया, जेड ने जो है 9 मंथ के लिए इन्वेस्ट किया 40,000, फिर 3 मंथ के लिए उसने इन्वेस्ट किया 30,000, जो हम मल्टीप्लाई कर लेंगे तो 4,25,000। XYZ का हमको रेशियो निकालना है, 0-0 जो 3-3 हटा देंगे तो इसमें 4-4 हटा देंगे, 24, 32 एंड 45, ये हमारा रेशियो निकल गया। इसी रेशियो के बेसिस पर हम इनको कैपिटल इंटरेस्ट जो है प्रॉफिट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। प्रॉफिट का टोटल हमको दिया हुआ 79,100। तो 79,100 जो टोटल प्रॉफिट है वो जितना उस पार्टिकुलर एक्स का आ रहा है, वाई का आ रहा है या जेड का आ रहा है, टोटल जो है
वहाँ से हम निकाल लेंगे, और फिर जो है आफ्टर डैट सबका मल्टीप्लाई करके वी कैन ईजिली कैलकुलेट द इंटरेस्ट प्रॉफिट्स अमाउंट। तो इससे रिलेटेड और क्वेश्चंस करिए, ये हमको सबसे पहले देखना है कि कोई भी अमाउंट कितना इन्वेस्ट किया जा रहा है, कितने मंथ के लिए किया जा रहा है। अगर वो होल दे रहा है तो आसानी है, नहीं बीच बीच में वो फिर से एडिशनल इन्वेस्ट कर रहा है तो उस हिसाब से उसके मंथ को हमको कैलकुलेट कर लेना है। टोटल निकाल करके हमें वो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकल जाएगा, मतलब रेशियो अमाउंट पार्टनर्स कैपिटल रेशियो निकल जाएगा, और हमको हमेशा जो है इंटरेस्ट नेट प्रॉफिट दिया होता है क्वेश्चन में, तो नेट प्रॉफिट लिखेंगे, फिर 24 जो है उसका अमाउंट लिखा जाएगा, और उसके बाद 101 से मल्टीप्लाई करके वी कैन इजीली सॉल्व अमाउंट ऑफ द प्रॉफिट। आई होप यू कैन अंडरस्टैंड वेरी वेल। यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी क्वेश्चन। थैंक यू।